खबर स्टेशन के तंजो मिजाज के इस भाग में आपका स्वागत है। भारत को मिली बुलेट ट्रेन के पीछे का हमारा मजाहिया कारण आप आनंद उठाइए। दरअसल जापान में हिंदी का क्रेज है और जापानी हिंदी पढ़ना पढ़ाना पसंद करते हैं। शिंजो आबे भारत भ्रमण के दौरान विज्ञापन के विशिष्ट तरीके को देखकर चौंके होंगे, जहां प्लॉट की बाउंड्री वॉल पर मर्दाना कमजोरी को दूर करने के उपायों में उनके देश के नाम का एक तेल भी काफी मशहूर है, जिसके बारे में जापानी जापान में नहीं जानते। ये क्वीन फिल्म के उस फ्रेंच टोस्ट जैसा था जो सिर्फ इंडिया में ही बनता था। शिंजो आबे नहीं चाहते थे कि बाहर से आने वाला कोई व्यक्ति उन विज्ञापनों को देखे। दीवारों की पुताई में जितना खर्चा होता उससे बेहतर था एक ऐसी रफ्तार की ट्रेन दे दी जाए जिसकी रफ्तार ही इतनी ज्यादा हो कि बाहर क्या लिखा है पढ़ाई ना जा सके। तो इस तरह भारत को मिली बुलेट ट्रेन। खबर स्टेशन की रिपोर्ट।